आप लोग करने वाले हैं यू मेक द फेस आई मेक द साउंड। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आवाज निकालूंगी और सारा फेस बनाएगी और आवाज आवाज निकालती है। अब मैं फेस बनाऊंगी। नहीं समझ आया। अब सारा आवाज निकालेगी। समझ आ रहा है इसका। ठीक है। Okay. जैसे कि दाव बजाते वैसी आवाज से थी। या। अब तो गाइस अब मैं फेस बनाती हूँ और ऐसे साउंड बनाती है। ओके वाह। अब मैं कर रही हूँ फेस तो ओके ठीक है। उसके बाद ये भी था। ओके और गाइस अब मैं फेस बनाती हूँ और आयशा गाइस अब मैं फेस बनाती हूँ और आयशा साउंड ठीक है। मैंने बोला तो था नो बट मैंने कुछ बना दिया। क्यूटीज